नमस्कार, मैं हूं अर्जिता और आप देख रहे हैं इंडिया पब्लिक खबर। केंद्र सरकार द्वारा पेट्रोल पर 9.5 रुपए घटा दिए जाने के बावजूद कुछ राज्यों में अभी भी इसकी कीमतें 100 रुपए प्रति लीटर से ज्यादा है, जैसे कि महाराष्ट्र में गुजरात से महंगा पेट्रोल मिलता है। इसलिए सस्ते पेट्रोल के लिए महाराष्ट्र के सीमावर्ती क्षेत्रों के लोग गुजरात की सीमा में चले आते हैं। वलसाड में एक पंप मालिक ने कहा कि महाराष्ट्र की सीमा यहाँ से 2 किलोमीटर दूर है, लोग हमारे यहाँ से तेल खरीदते हैं क्योंकि महाराष्ट्र की अपेक्षा हमारे यहाँ पेट्रोल 14 रुपए प्रति लीटर और डीजल 3.5 रुपए प्रति लीटर सस्ता है। हमारा पेट्रोल पंप महाराष्ट्र यहाँ से 1.5-2 किलोमीटर की रेंज में है, आगे पड़ता है, अपना लास्ट पंप है गुजरात का। इसके लिए जो डेली अप डाउन करने वाले है महाराष्ट्र के लोग और यहाँ के जो मुंबई तरफ जाने वाली महाराष्ट्र जाने वाली गाड़ियाँ, वो जब यहाँ से पास होती है हमारे पंप से तो सब यहाँ से लेके जाते हैं। इसमें पेट्रोल में कुछ 14 रुपये जैसा कम है और डीजल में 3-3.5 रुपये का डिफरेंस है। वहीं इस बारे में बात करते हुए महाराष्ट्र के एक ग्राहक ने बताया कि मैं अपने काम के लिए हर दिन गुजरात महाराष्ट्र सीमा पार करता हूं और आमतौर पर इस पंप से ही पेट्रोल खरीदता हूं। इस तरह हम पेट्रोल में लगभग 14 रुपए प्रति लीटर बचाते हैं, हर महीने लगभग 3,000 रुपए तक की बचत हो जाती है। मैं महाराष्ट्र का हूँ और मुझे इधर वापी का अपना भिलाड़ का जो बॉर्डर है गुजरात का लास्ट पेट्रोल पंप है उस पे मैं पेट्रोल भरवा लेता हूँ। मुझे 15 रुपए से 14 रुपए पेट्रोल पे कम है गुजरात में और महाराष्ट्र में ज़्यादा है। इसलिए मेरे साथ सभी जॉब करने वाले और हम लोग अप डाउन करने वाले यहाँ से ही पेट्रोल डलवा लेते हैं गुजरात से। गौरतलब है कि देश में बढ़ती महंगाई से लोगों को राहत देने के लिए केंद्र सरकार ने हाल ही में पेट्रोल पर 8 रुपए और डीजल पर 6 रुपए की एक्साइज ड्यूटी में कटौती की थी। इसके बाद देश के दूसरे राज्यों की तरह महाराष्ट्र में भी पेट्रोल डीजल की कीमत कम हुई। मुंबई में 1 लीटर पेट्रोल की कीमत में 9.16 रुपए की कटौती हुई है, वही डीजल 7.49 रुपए प्रति लीटर सस्ता हुआ है। इस खबर में फिलहाल इतना ही। देश प्रदेश की बाकी खबरों के लिए सब्सक्राइब करें इंडिया पब्लिक खबर की यूट्यूब चैनल को, साथ ही बेल आइकन दबाना बिल्कुल ना भूलें।